लेते थे तभी बताए थे। तो जनरल फॉर्मूला ऑफ एल्थिनसिस CN H 2N वेर एन इज द नंबर ऑफ कार्बन एटम। नाउ वी कैन से द जनरल आइसोमर्स वी विल फॉर्म आइसोमर्स ऑफ एल्कीन विद द सेम फॉर्मूला। लाइक इन लास्ट क्लास फॉर एल्केन वी हैड प्रिपेयर द आइसोमर्स विद द सेम फॉर्मूला। सिमिलरली हियर वी विल फॉर्म आइसोमर्स विद द सेम फॉर्मूला फॉर एल्कीन। ओके सिमिलरली द सिंपलेस्ट एल्कीन, रिमेंबर द सिंपलेस्ट एल्कीन इज इथिलीन, दैट इज C2H4। सो द फॉर्मूला विल बी सी डबल बॉन्ड सी, हेयर हाइड्रोजन, हेयर हाइड्रोजन, हेयर हाइड्रोजन, हेयर हाइड्रोजन। दिस इज द सिंपलेस्ट एल्कीन C2H4। रिमेंबर द बॉन्ड एंगल बिटवीन दिस HCC, दिस बॉन्ड एंगल इज 120 डिग्री। ओके एंड दिस मॉलिक्यूल इज प्लानर मॉलिक्यूल, दिस मॉलिक्यूल इज प्लानर मॉलिक्यूल मीन्स दिस कार्बन आर प्रेजेंट इन अ प्लेन। ओके हेयर कार्बन, हेयर कार्बन एंड हेयर हाइड्रोजन, हेयर हाइड्रोजन। सो दिस इज अ प्लानर मॉलिक्यूल। नाउ टू प्रिपरेशन ऑफ एल्कीन, दैट मीन द फर्स्ट प्रिपरेशन ऑफ इथिलीन। प्रिपरेशन ऑफ इथिलीन, सो इथिलीन प्रिपेयर कैसे हो रहा है? तो द जनरल रिएक्शन बाय व्हिच इथिलीन इज बीन प्रिपेयर इज वी विल टेक इथानॉल। व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ इथानॉल? C2H5OH। C2H5OH, सो वी विल राइट दिस यस यस सर, CH3CH2OH। CH3CH2OH, जस्ट टू अंडरस्टैंड हाउ द रिएक्शन इज कैरिड आउट। ओके प्लस H2SO4। ओके नाउ दिस H2SO4 इज समहाउ कंसेंट्रेटेड। ओके समहाउ कंसेंट्रेटेड H2SO4 एंड नियर अबाउट 140 60, 170, दैट्स मीन 160 to 180, 60 to 80 degree टेम्परेचर इज वेल, then it will form C2H4 plus water. Now understand what happens here. We can write ethanol like this. Okay. We know that concentrated H2SO4 is hydroscopic in nature and it is a drying agent. It will absorb water molecules also from the bonded water. We have read it in previous chapters, effloration, deliquescence, वो वाला portion से. तो ये क्या होगा? Concentrated H2SO4 is able to absorb water from the bonded molecules, from the bonded, like this. This hydrogen and this OH will mix up with each other to form water and will be absorbed by H2SO4. So now look at here, one bond is being sorted from this carbon and one bond is being vacant from this carbon. So these half bonds will be will join each other to form a new bond here. So it will form CH2, this is single bond CH2, and this one bond will form here, that is C2H4. Okay, as being hydroscopic in nature, concentrated H2SO4 will absorb water molecules.
from the bonded also. So in apparatus, we will take a ethanol and concentrated sulfuric acid from upper side we will add. Then the reaction will start and ethylene gas is evolved. This is gaseous molecule. Ethylene gas will be evolved. Okay. And ethylene gas, this will be collected by downward displacement of water. This will be collected by downward displacement of water. Okay. This reaction happens in there. Now we can form ethylene by another process. Okay. Another process, the first one is suppose dehydration. This is also dehydration. We will make dehydration by another reagent too. Like ethanol. Now we can write C2H5OH because here the concept is clear. So C2H5, when we heat C2H5 in presence of aluminum oxide, okay, aluminum, near about 300 degrees Celsius, then it will form C2H4 plus water. Okay. Now, another process is dehydrohalogenation. Dehydrohalogenation. देखो, dehydration means removing of water molecules, dehydrated हो जाना, okay? So similarly, dehydrohalogenation means removing of hydrogen and halogen, okay? D मतलब निकल जाना, so dehydration water is being removed out, and dehydrohalogenation means halogen and hydrogen both are being removed out, okay? So we will take any alkyl halide, okay, especially primary alkyl halide. You don't know, no, primary, secondary, okay, no, normal alkyl halide plus we will take alkali NaOH or KOH, then it will form ethylene plus ethylene plus salt of metal of this alkali, salt of metal of this alkali and water. Okay, this is the general chain. So if you have to boil it, but other niche wala the. Okay. So we will take alkyl halide like this. Suppose CH3, CH2, Cl, ethyl chloride, plus alkali, suppose KOH. Okay. So it will remove one hydrogen from here and one Cl halogen from here. It will form C2H4. After the removing of hydrogen and Cl, one bond will form. So CH2 CH2 C2H4. H and Cl is being removed out, but H and Cl not togetherly removed out. Okay, H will be removed out by OH. H will be removed out by OH, as because this is base in nature. Okay. So due to basic nature, OH minus will attack the hydrogen, acid is hydrogen. This hydrogen becomes acidic. So OH and H forms water
and this Cl non-metal and this potassium metallate, this will form a metallic salt. Clear? We will take another example. Suppose we have C2H5Br plus NaOH. This in alkali in alcoholic medium, okay? Alcoholic medium and hot and concentrated. Okay, so here we will find, we will get C2H4 plus NaBr plus H2O. Okay, so this is the general preparation of alkene. One is dehydration, another is dehydrohalogenation. Next, chemical properties. Look at here. In alkene, there is multiple bonds present, that is double bond. That means this is saturated or unsaturated hydrocarbon? Sir, unsaturated. This is unsaturated. And I told in last class and previous classes also that every unsaturated molecules have the tendency to go into the saturated one. Okay. So if it has tendency to go saturated form, that means this one will form. There is only single bond present between carbon. So what about the one bond which will be breaking down? This bond will be breaking down half here, half here. So here initially was two bond, here initially was two bond. After the reaction, a new bond will be formed. After the reaction, a new bond will be formed here. Okay, so unsaturated molecules have been the tendency to go. Now this is saturated one. Clear? So ethylene take part in chemical reaction to form saturated compounds via addition reaction. Via addition reaction, because it already have shortage in bonds, so it will, if it will take part in substitution, that means this bond will be substituted by another one, so it will doesn't affect its stability. But if this bond will be breaking down and two another parts will added here, so it will make saturated, so it will enhance its stability. That's why multiple bonded compound like unsaturated hydrocarbons will take part in chemical reaction via addition reaction. Okay, they are taking part in addition reaction. So the first reaction is, samajh mein aaya ye? Haan sir, samajh mein aaya. The first reaction is hydrogenation. First reaction is hydrogenation. Look at here, oxidation means adding of oxygen. So hydrogenation means adding of hydrogen simply. Okay. Dehydration means removing of water. Dehydrohalogenation means removing of hydrogen and halogen. Simply hydrogenation means adding of hydrogen. So now, suppose this is an alkene. Whatever this is, simplest alkene or complicated alkene, we don't worry about it. This is alkene. We will add hydrogen to it. But remember, hydrogen is lightest element, gaseous form of element. So it has less affinity to come closer with any reactant. So we need some reactant or some catalyst type, which will make sure that hydrogen will go to the alkene surface. If alkene is planar, alkene surface. That's why we need a catalyst like nickel, palladium,
प्लैटिनम, निकेल और पैलेडियम और प्लैटिनम ओके विथ सम अमाउंट ऑफ हीट इज रिक्वायर्ड एज बिकॉज द बॉन्ड बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ हाइड्रोजन इज वेरी मच हाई इफ दिस हाइड्रोजन विल नॉट ब्रेक डाउन दैट मीन बॉन्ड बिटवीन हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन एटम विल नॉट ब्रेक डाउन देन हाउ इट विल बी जॉइंट सो वी हैव टू ब्रेक डाउन द बॉन्ड बिटवीन हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन That's why we need the temperature nearly 200 degrees Celsius. Okay, so here two hydrogen is present. One hydrogen will come here. One hydrogen will come here. So this is C and C will remain. Okay, and one hydrogen will come here by red one, and another hydrogen will come here. So this is simplest form. So suppose it is ethylene. So it will form ethane. Okay. Suppose this is ethylene. For ethylene, it should be hydrogen. So if it is ethylene, then it will be ethane. So this is called hydrogenation reaction. That means alkene molecules reacting with hydrogen in presence of nickel or platinum or palladium catalyst. In presence of some amount of heat, the bond between carbons, that is multiple bond, will break down, and hydrogen will break down. Then it will join together. One hydrogen is here, one hydrogen is here, so making sure that it is a saturated compound. Okay, simply the reactants which are coming, we will break them. And one part will be attached here, another part will be attached here. Next, addition of hydrogen is called hydrogenation. Simply, addition of halogen means halogenation. Okay, this is called halogenation. So similar type reaction, we will take alkene, we will take any halogen, generally chlorine and bromine we will prefer, okay, generally chlorine and bromine, maximum iodine we will prefer, so any halogen can be added here, and this will we will take the solvent here, CCl4, carbon tetrachloride, okay, non-polar solvent we have required here, okay, so this will form single bond, and what will come here, halogen, what will come here, halogen, okay. Now remember very important reaction, that is if this halogen is bromine, okay, so Br2 in CCl4 is orange in color, orange or reddish brown color, okay, orange or reddish, somewhere sometimes it is written reddish in color. So when Br2 is being reaction with alkene, the orange color or reddish color will be disappeared, because after the reaction this is saturated one, so its color is being disappeared, because Br2 means bromine bond, bromine is responsible for the reddish color, but here there is no bond between bromine atoms, so this reddish color will be disappeared. This test is known as unsaturation test. Unsaturation test means is there any unsaturated in compound present or not, we will be checked it by supply of Br2 in CCl4. If the color will be disappeared, that means this compound is unsaturated, but if the color persists, if the color remains, then the compound is saturated. सर Br2 इन CCl4 इसका मतलब क्या है, मतलब सर CCl4 तो कैटलिस्ट है ना,
सीसीएल फोर सॉल्वेंट है यहाँ पर। अच्छा ये हाइड्रोजन से लिए था, हाँ सीसीएल फोर सॉल्वेंट है, उसके अंदर हम लोग बी आर टू लिए, ये कैटलिस्ट है हाइड्रोजन के लिए, ये कैटलिस्ट है। बी आर टू के लिए सॉल्वेंट चाहिए, क्योंकि बी आर टू लिक्विड फॉर्म में आता है ना, तो उसके लिए सॉल्वेंट चाहिए। ओके सर, तो ये जब हम लोग ब्रोमीन को ले रहे इन सीसीएल फोर में, तो इसका जो रेड कलर है, रेडिश या ऑरेंज जो बोलो, वो कलर मिला क्या होता है यहाँ पर, डिसअपियर हो जाएगा। जब ये बीआर और बीआर ऐड हो जाएगा तो ये बन जाएगा कलरलेस। तो ये कलरलेस हो रहा है, मतलब ये अनसैचुरेसी तो प्रूफ कर रहा है, नॉट फॉर द डबल बॉन्ड्स, ऑल्सो फॉर द अल्काइन्स। वहां पर क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड से पहले डबल बॉन्ड पे आएगा, डबल बॉन्ड से फिर सिंगल बॉन्ड पे आएगा, मतलब और बीआर बीआर ऐड हो जाएगा, लेकिन अल्टीमेट कलरलेस बनेगा। जिससे हम तो पता चलेगा कि वो जो कंपाउंड यूज किए थे वो अनसैचुरेटेड था। सो दिस इज अनसैचुरेसी टेस्ट, अनसैचुरेटेड टेस्ट फॉर अनसैचुरेटेड कंपाउंड, टेस्ट फॉर अनसैचुरेटेड कंपाउंड, इसे याद रखना है। So what is the name of this compound if this will be hydrogen? हाँ सर, क्या बोला और एक बार रिपीट कीजिए। If this is hydrogen, this is hydrogen, then what is the IUPAC name of this compound? What is the IUPAC name of this compound? This is 1,2-dibromoethane. 1,2-dibromoethane. Very good. This is 1,2-dibromoethane. Okay, 1,2-dibromoethane. Note down what? Haan, sir. Next, addition of water. Sir, एक बार last page दिखाइएगा ना please. कहाँ पर? ऊपर या नीचे? Last part, last part. सर ये खाली ब्रोमीन का ही कलर रहता है ऑरेंज, और किसी का? नहीं, सिर्फ ब्रोमीन के लिए ये कलर चेंज होता है, ठीक है? मतलब आयोडीन के लिए जो रिएक्शन होता है वो बहुत स्लो होता है, ठीक है? ये सर डन, अनस्टेबल हो जाता है, इसलिए ब्रोमीन के लिए हम लोग प्रेफर ज्यादा करते हैं लैबोरेटरी में। ओके सर। नेक्स्ट इज एडिशन ऑफ वाटर। So addition of water means this is alpine. We will supply water in acid medium. So acid medium means H plus coming from the acid. Okay. So H2O or H2O in acid medium can be represented as H3O plus. ऐसी बात है, ठीक है? इधर ऐसे लिखा हुआ रहेगा, या फिर अगर H3O plus लिखा हुआ है मतलब वो एसिड मीडियम है, बिकॉज जब H plus रिलीज होता है एसिड से तो H3O plus फॉर्म होता है। तो सिंपली कुछ नहीं करना है, वाटर को डिकम्पोज करो, हाइड्रोजन विल एडेड हेयर, OH विल एडेड हेयर, हाइड्रोजन विल बी एडेड हेयर एंड OH विल बी एडेड। सो बेसिकली एडिशन ऑफ वाटर लीडिंग टू द प्रोडक्ट ऑफ व्हाट टाइप ऑफ प्रोडक्ट दिस इज, this is the functional group of alcohol sir, alcohol, ठीक है? alcohol से हम तो alpine मिल रहे और वापस alpine से हम तो alcohol भी मिल रहा है acid medium, ठीक है? the addition of water leading to the formation of alcohol. Next, addition of
HCl ओके, तो HCl मतलब ऑलरेडी वाटर में तो प्रेजेंट हो जाए क्योंकि एसिड है, विदाउट वाटर तो ये एसिड प्रॉपर्टी शो करेगा नहीं, ठीक है। तो इसको हम लोग एक्वस लिख दिए, तो क्या होगा हाइड्रोजन इज एडेड हेयर, सीएल विल बी एडेड हेयर सिंपली। नेक्स्ट ओजोनोलिसिस रिएक्शन, तुमने तो ये सिंपल फॉर्मेशन पे है सिर्फ सिमेट्रिकल एल्कीन के लिए, अनसिमेट्रिकल एल्कीन के लिए पहला रूल आता है जहाँ पर हम तो प्राइमरी और सेकेंडरी का ध्यान में रखना है, पेरिस्टल मार्टोनी का रूल, बट वो अभी हम लोग के सिलेबस में नहीं है, जब टोटल सिलेबस खत्म हो जाएगा रिविजन चलेगा उस टाइम पे वो एक्स्ट्रा टॉपिक बता देंगे, ठीक है। ओजोनोलिसिस रिएक्शन में क्या होते रहे, तो ये मेरा एल्कीन है इसके साथ मेरा ओजोन का रिएक्शन होता है, ओजोनोलिसिस मींस एडिंग ऑफ ओजोन। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, देखो सिंपली इसको एक मंदिर तत्र बनाना है, टेम्पल तत्र, कैसे बनाना है, दिस एंड दिस, ये डबल बॉन्ड है तो दोनों बॉन्ड ब्रेथ हो जाएगा, ठीक है। कैसे ब्रेथ होगा सिर्फ वो समझो, ओजोन में से हम तो क्या पता है ओजोन विल डिकम्पोज इनटू ऑक्सीजन एंड nascent oxygen, मतलब means oxygen molecule and nascent oxygen atom, तो nascent oxygen atom तो ऊपर लग दो, और जो oxygen molecule है that will remain as peroxide linkage, ओके like this, and now our bond will form here, here, here and here, this is oxygen molecule but as a O2, but when O2 will join with it, that one bond from the O2 will break down and it will remain as peroxide linkage like this, and nascent oxygen will bridge in here, will do bridge here. After this, this is ozonide compound, okay, this is ozonide compound, ठीक है। अब ये ozonide में जितने कार्बन रहेगा उस हिसाब से हम लोग बोलेंगे, यहाँ पर दो कार्बन है तो इथिलीन ओजोनाइड या फिर इथीन ओजोनाइड, थ्री कार्बन से ज्यादा तो प्रोपीन ओजोनाइड, बट दिस मॉलिक्यूल इज वेरी मच अनस्टेबल, ओके। व्हेन वी सप्लाई जिंक इन वाटर, जिंक इन वाटर इट विल ब्रेक डाउन, ओके। How it will be break down? Look at here. यहाँ से हम तो bond break करना है, ये भी अभी तुम लोग तो नहीं है लेकिन फिर भी यहाँ तो बता दे रहे, ये वाला portion अलग से निकल जाएगा, ये वाला portion अलग से निकल जाएगा, तो देखो यहाँ पर half bond बचा, जब ये वाला bond half half divide हो गया तो यहाँ से half bond बचा और यहाँ से half bond बचा, तो वो दोनों आपस में बॉन्ड बना लेगा, तो हम तो क्या मिला, तो इधर तो मेरा क्या था, ये था यहाँ से हाफ बॉन्ड, यहाँ से हाफ बॉन्ड, इसके बीच में फॉर्म होगा इस कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, और इधर से भी वही फॉर्म होगा, ठीक है। अभी अगर ये दोनों हाइड्रोजन है तो सेम प्रोडक्ट, कहीं हाइड्रोजन कहीं मिथाइल है तो अलग अलग प्रोडक्ट हमको तो मिलेगा, ठीक है। उसके साथ हम लोग तो मिलता है H2O एंड ZnO, इसके पीछे भी रीजन है, ये जो ऑक्सीजन आया ये ऑक्सीजन कहाँ गया, बेसिकली ये ऑक्सीजन पहले H2O2 के पास जाता है, ठीक है, H2O के पास जाता है टू मेक H2O2 हाइड्रोजन पेरोक्साइड, व्हिच इज वेरी मच अनस्टेबल एंड वेरी मच रिएक्टिव,
सो अदर इस जीन का फंक्शन ये है कि जो H2O2 फॉर्म हुआ उसको वापस से वाटर में डिकम्पोज करते, खुद जीन ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाना। अदरवाइज अगर H2O2 प्रेजेंट रहता ज्यादा देर के लिए, तो ये जो हम तो एसीटोन का फॉर्म है, देखो ये पीटोन का फॉर्म है, ये जो पीटोन या एल्डिहाइड का जो फॉर्म हम तो मिल रहा है, इसको ये ऑक्सीडाइज कर देगा कार्बोक्सिलिक एसिड में। ठीक है, ये ऑक्सीजन H2O के साथ रिएक्शन करने के बाद H2O2 फॉर्म होता है, वो H2O2 को डिकम्पोज करते वाटर और ZNO बनाता है ये मेटेलिक जीन। अगर जीन नहीं रहता तो ये हमसे एसीटोन फॉर्म पे नहीं मिलेगा, इसका करेस्पॉन्डिंग एसिड मिलेगा। ठीक है, तो इसको याद रखते हैं, जीन वाटर डाले तो इस हिसाब से ब्रेक कर देना। ओके सर, अब यहाँ पर जो भी रहता है उसका प्रोडक्ट हमसे यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट पॉलीमराइजेशन रिएक्शन, तो हम लोग पहले बहुत पहले भी पढ़ चुके हैं, पॉलीमराइजेशन मीन्स द फॉर्मेशन ऑफ पॉलीमर बाय द एडिंग ऑफ मोनोमर्स। मोनोमर्स मतलब होता है सिंपल यूनिट होते और रिपीटिंग यूनिट। तो अगर मान लो मेरे पास ये इथिलीन है, इसको हम लोग हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर सप्लाई करें, वेरी हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर अगर हम लोग इसको सप्लाई करें, तो ये क्या होता है, देखो सिंगल बॉन्ड पे कन्वर्ट होगा और इसके साथ वापस से जुड़ता चलेगा। ठीक है, ऐसे करते हुए रिपीटिंग यूनिट बनता चलेगा। देखो ये वाला जो पोर्शन है वो बार बार रिपीट हो रहा है। ठीक है, तो इसी तो हम लोग कैसे लिखेंगे, सर कहा वो तो रिपीट नहीं हो रहा, मतलब सर माने सी सी तो रिपीट नहीं हो रहा है, एक ही तो सी करके रिपीट हो रहा है। क्यों, दो दो एक साथ आ रहा है ना, ये दो ये दो ये दो, मतलब ऐसा ही मॉलिक्यूल बार बार ज्वाइन हो रहा है ना। इफ वी विल ऐड एन नंबर्स ऑफ इथिलीन, सपोज दिस इज हाइड्रोजन, सो इथिलीन, सो वी विल फॉर्म CH2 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 CH2, ऐसे तरह ज्वाइन होते चले जाए ना, एक तरफ बॉन्ड भैतन ट्रस्ट पर। इसको हम लोग दिखाते हैं ऐसे एन। ठीक है, तो ये इथिलीन है, तो ये पॉलीथिलीन पॉलीथीन जिसको हम लोग बोलते हैं, दिस इज इथीन दिस इज पॉली इथीन, सो पॉली इथीन मीन्स पॉलीथीन। ओके सर, ठीक है, जो पॉलीथीन हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट ऑक्सीडेशन, सो ऑक्सीडेशन मीन्स सिंपली एडिंग ऑफ टू OH ग्रुप ओके, एंड ऑक्सीडेशन विल कैरिड आउट इन प्रेजेंस ऑफ एल्कलाइन एल्कलाइन 3MnO4। वी नो द ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इज 3MnO4 और एसिडिक 2CR2O7। बेयर्स रिएजेंट है ना सर, ये बेयर्स रिएजेंट है। हाँ, ठीक है, तो याद रखना ये जो अल्कलाइन 3MnO4 है, इसका कलर होता है क्या कलर है, पर्पल कलर। तो ये भी मेरा अनसैचुरेटेड टेस्ट में काम देता है। यहाँ पर जब OH और OH आ गया तो ये भी मेरा कलरलेस कंपाउंड फॉर्म करता है, तो दिस इज ऑल्सो फॉर अनसैचुरेटेड टेस्ट। सर इथिलीन ग्लाइकोल कंपाउंड को या फिर एल्कलाइन KMnO4 बोलते हैं, इसको बोलते हैं इथिलीन ग्लाइकोल। नहीं सर, हम लोग को बुक में जो लिखा हुआ है वो सर एरो मार्क के नीचे लिखा हुआ है, इसलिए हमको थोड़ा डाउट हो गया। नहीं नहीं, ये इथिलीन है, ये जो इथेन 1,2 डायल है उसी को बोलते हैं हम लोग इथिलीन ग्लाइकोल। ओके सर, लास्टली कंबसन रिएक्शन तो कॉमन है, पता ही है कि उसमें क्या फॉर्म होता है, वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड, यदि कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट है।
इसके साथ O2 का अगर रिएक्शन हो जाए तो यहाँ से हमको मिलेगा CO2 एंड वाटर प्लस सम अमाउंट ऑफ हीट। अब यार मान लो इथिन का यूजेस पूछा जाए तो हमें तो पता इथिलीन या इथिलीन कहाँ यूज होता है फॉर द राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, ठीक है, नेचुरल राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स के लिए इथिलीन यूज होता है। फिर ज्यादातर ऑक्सी इथिलीन फ्लेम प्रोड्यूस करने में, जो मेटल वगैरह हम लोग सटिंग करते हैं रेल लाइंस बनाने के लिए या फिर किसी भी इंडस्ट्री में, तो वहाँ पर ऑक्सी इथिलीन फ्लेम प्रोड्यूस करने के लिए इथिलीन गैस यूज होता है, ठीक है। तो ये सब थोड़ा मेजर यूजेस है, देख लेना है। डन है तब? जी सर। यस सर। नेक्स्ट एसिटिलीन मींस एल्काइन। देखो एल्काइन का जनरल फॉर्मूला क्या था? H2N-2 एल्केन से दो हाइड्रोजन हटा दो वो एल्कीन बन जाएगा, फिर से दो हाइड्रोजन हटा दो वो एल्काइन बन जाएगा। तो सिंपलेस्ट एल्काइन मेरा क्या बना? C2H2। तो स्ट्रक्चर क्या होता? देखो दिस इज C, अब देखो दो C है और दो हाइड्रोजन, तो एक हाइड्रोजन इसके साथ और एक हाइड्रोजन इसके साथ, तो कार्बन कितने बॉन्ड बना सकता है? 4। बीच में कितने बॉन्ड आएंगे? 3। सो एल्काइन मीन ट्रिपल बॉन्ड। और ये जो एंजल है ये एंजल कितना है? 180, ठीक है। लीनियर मॉलिक्यूल दिस इज लीनियर। एल्किन्स वेर प्लैनर एंड एल्किन्स वेर टेट्राहेड्रल preparation. In laboratory, we will supply generally the process by which alkyne or acetylene is formed by the reaction between calcium carbide. Okay, calcium carbide. Sir, मेरा एक doubt है यार। बोलो। Sir, carbide का अगर हम valency chart में देखें उसका C-4 है valency और calcium का 2 है, तो sir formula तो sir C4C2 ऐसा मतलब होना चाहिए ना, CF4C2 ऐसे। ठीक है, CF4C2 क्यों? हाँ तो सर एक सेकंड सर, कार्बाइड का C4- है ना वैलेंसी? कार्बाइड का C4- है, ठीक है सर, मेरे चार्ट में था भाई, और कैल्शियम का 2+ है। हाँ तो सर वो फॉर्मूला CA4C2 हो जाता है ना? नहीं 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 वैसे नहीं, CA2 मतलब दे तो कैसे फॉर्मूला है, ये दोनों मेरा कार्बन रहा, दोनों कार्बन के साथ मतलब ये CA2+ जो है वो बॉन्ड बना रहा है। तो कैल्शियम क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन तरह से डोनेट किया ना? हाँ तो दो इलेक्ट्रॉन इसको भी डोनेट किया, दो इलेक्ट्रॉन इसको भी डोनेट किया, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ भी जाता है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ भी जाता है। अब तो वो तो 4+ हो जाना चाहिए। हाँ सर। सर टोटल में तो सर 4 इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है ना? टोटल में 4 इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है। सर आप ही तो बोले सर 2 इसको दे रहा है और 2 उसको दे रहा है। नहीं नहीं 8 इसको दे रहा है, 8 इसको दे रहा है, सॉरी 2+ टोटल है, 1 and 1। हाँ सर। हियर ट्रिपल बॉन्ड। ये कार्बाइड तो ऐसा होता है, सी
सी टू माइनस ना सर, सी फोर माइनस, सी टू टू फोर माइनस, यहाँ से टू प्लस जा रहा है, सी फोर माइनस या सी टू टू माइनस। सर मेरा वीडियो देखिए, हम दिखा रहे हैं, लेकिन स्ट्रक्चर तो ऐसा ऐसा ही होता है, थ्री बॉन्ड्स रहता है और यहाँ से लिया यहाँ से लिया, तो ये तो इस हिसाब से तब तो C2 2 माइनस हो रहा है। C2 2 माइनस भी तो चल तार बाइट का फॉर्मूला होता है C2 2 माइनस। हाँ सर, फिर हो सकता है, मेरा बुक में असल में वो लिखा हुआ है C4 माइनस, इसीलिए हम बोले C2 2 माइनस सर, C4 माइनस ही है सर, करेक्ट C4 माइनस ही है, सिंगल C के लिए 4 माइनस ऐसे हो सकता है। अगर मेरे पास दो कार्बन के लिए 2 माइनस है तो एक कार्बन के लिए तो आधा होगा ना। ऐसा तो नहीं होना चाहिए, स्ट्रक्चर तो ये बनता है टू प्लस होता है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जाता है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आता है, ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है, और तभी ये सर C4 माइनस है, मेरे पास भी सेम है सर। देखते हैं तो आए, वीडियो आ नहीं रहा है देखिए, अच्छा यहाँ पर लिख दिया है C4 माइनस, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। यस सर, सी फोर माइनस नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब सी टू टू माइनस होता है। अगर हम लोग एक कार्बन के लिए बैलेंस ही निकाले तो टू इंटू एक अदर तरह और टोटल माइनस टू किया जाए तो एक कार्बन के लिए वो तो माइनस वन बन रहा है। एक कार्बन के लिए वो तो माइनस वन बन रहा है, यदि दोनों कार्बन तो ऊपर कैल्शियम तो मिला, दो ही इलेक्ट्रॉन टोटल डोनेट करता है कैल्शियम मैग्नीशियम, एक इसके पास जाएगा एक इसके पास जाएगा बॉन्ड बनाने के लिए, मतलब सीएल जो किया, अब अगर वो सी फोर माइनस दे रहा है तब दो कैल्शियम के लिए देता है, लेकिन सी टू टू माइनस इज द फॉर्म ऑफ कार्बाइड, ये फॉर्म होता है, ठीक है, ये पता है कि कैल्शियम का कार्बाइड तो मिला सी टू टू माइनस होता है। सर एक सेकंड, हम लीव करके ज्वाइन कर रहे हैं, आपका वीडियो हम पिन नहीं कर पा रहे। ठीक है, सर अगर उसको C4 माइनस ही लेते हैं सर, तो आप तो देख रहे सर कार्बन और कार्बन के बीच में तो सर ट्रिपल बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है ना, तो सर चार में से तो तीन एटम तो यूज हो गया, अगर उस एंगल से देखते हैं तो सर चार में से सर एक ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए तो सर हम लोग को एट इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो सर ये तो ट्रिपल सर तो ये तो ट्रिपल बॉन्ड शेयर कर रहा है, तो सर अगर दोनों से फोर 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 है तो सर अगर तीन तीन शेयर कर दिया सर तो एक एक बचा ना। हाँ, और एक तो यहाँ से आया, हाँ सर, एक कैल्शियम दे दिया तो हो गया, एक कैल्शियम दे दिया तो इधर तीन तीन छह और एक इसके पास था सात और एक यहाँ से आया आठ, यस सर, तो यहाँ पर सात तो आठ हो जाएगा सर। सिंगल सी के लिए फोर माइनस कैसे हो रहा है, सिंगल सी के लिए फोर माइनस कैसे हो रहा है,
ये वाला कार्बन तो एक ही इलेक्ट्रॉन, ये वाला कार्बन तो एक ही इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया तो वन माइनस, ये कार्बन एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया तो वन माइनस, तो सी टू टू माइनस बना टोटल ना। ओ यस सर, यस सर, यस सर, यस सर, यस सर, सी टू टू माइनस बना, फोर माइनस उससे गलत है या फिर उसको हम तो वापस इतने तो सी फोर माइनस क्यों निकले, लेकिन ये फॉर्म होता है तो याद रखना सी टू टू माइनस तो बनता ही है सर। हम सोचे कि अगर अगर सी फोर माइनस है तो सर तो तीन इलेक्ट्रॉन तो सर बस शेयरिंग में निकल जा रहा, तो वन इलेक्ट्रॉन बच रहा है ना, तो वो कैल्शियम के साथ शेयर करके बॉन्ड फॉर्मेशन कर दे रहा है, पर आप जो माइनस माइनस का बताया उस पे मेरा ध्यान गया ही नहीं, तो अब आप बता दिए तो अब क्लियर हो गया ठीक है। ये होता है ठीक है, सी टू टू माइनस उसको याद रखते यहाँ पर प्रिपरेशन में हो जाते हैं, देखो कि सी टू कार्बाइड को हम लोग हाइड्रोलिसिस कराते हैं सिंपली, मतलब ये टैपलेटर स्पेस कैल्शियम कार्बाइड तो ले लो उसके साथ वाटर डाल दो, वाटर के साथ जब रिएक्शन करेगा तो ये कैल्शियम हट जाएगा और इसी पोजीशन पे हाइड्रोजन बैठ जाएगा, तो ट्रिपल बॉन्ड्स तो मेरे पास था ही, सिर्फ वहां पर हाइड्रोजन आ गया तो इथिन या फिर इथिन प्रिपेयर हो गया और ये गैसियस मॉलिक्यूल से बाहर आ जाएगा और साथ ही साथ जो कैल्शियम है वो हाइड्रोक्साइड फॉर्म कर देता है, तो हाइड्रोक्साइड मिनरल नीचे आ जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बाहर चला जाएगा ठीक है। सो रिमेंबर दिस इज एथर्मिक प्रेसिपिटेट हो जाएगा, तो प्रेसिपिटेट हो जाएगा तो वो एपरेटस में नीचे ही रह जाएगा, ये गैसियस मॉलिक्यूल बाहर चला जाएगा ठीक है। एंड दिस इज एक्सोथर्मिक इन रिएक्शन, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो फॉर्म होता है ना बहुत हीट के साथ प्रोड्यूस होता है, दैट्स व्हाई इट इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और हम लोग कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, अनदर प्रोसेस इज देखो, सपोज मान लो मेरे पास ऐसा कंपाउंड है ठीक है, दैट मीन 1,2 डाइब्रोमो इथेन, अभी हम लोग इसके साथ रिएक्शन चलाएं थे एल्कोहलिक COH का ठीक है, एल्कोहलिक COH का, तब यहाँ पर क्या होगा, हम लोग देखो डबल बॉन्ड बनाने के टाइम यूज किए थे हेलोहैलोजन से, ये वाला बी आर के साथ NaOH या COH जब दिए थे तो क्या फॉर्म हुआ था, HCl फॉर्म हुआ था, साथ ही साथ वाटर एंड डबल बॉन्ड फॉर्म हुआ। तो यहाँ पर क्या है कि मेरे पास दो मॉलिक्यूल है ना, मतलब दो बार हेलोजन है, तो एक बार यहाँ से H और Br निकलेगा, एक बार यहाँ से H और Br निकलेगा और बीच में तब एक बार ये निकलने के लिए एक बॉन्ड, ये निकलने के लिए और एक बॉन्ड, तो यहाँ से हम तो मिल जाएगा CH ट्रिपल बॉन्ड CH प्लस H और Br एक साथ तो नहीं निकल रहा है, Br किसके साथ निकल रहा है, मेटल के साथ, तो क्या बनेगा TBr और H किसके साथ निकल रहा है OH के साथ, तो ये बनेगा वाटर। इस प्रोसेस से भी हम लोग कर सकते हैं सर। बोलो सर, मेरा एग्जाम्स के रूटीन आ गए हैं सर, नेक्स्ट वीक में सर केमिस्ट्री का एग्जाम है ऑन वेडनेसडे। अच्छा वेडनेसडे, यस नेक्स्ट वीक मतलब 16 तारीख, यस सर। अच्छा हमारा 15th उदाहरण था 18 ठीक है, फर्स्ट डे केमिस्ट्री है? नहीं सर, फर्स्ट तो सर कल ही था सच, कल तो ज्योग्राफी से स्टार्टिंग हुआ। अच्छा कल ज्योग्राफी से स्टार्टिंग हुआ ठीक है, मिड टर्म हो रहा है ये क्या बोले उदाहरण, मिड टर्म एग्जाम्स हो रहा है तुम्हारा? हाँ हाँ मिड टर्म। अच्छा ये लो ओमनी छिलो शुरू थे, हाँ छिलो ही शुरू थे
केमिकल प्रॉपर्टीज मतलब ये भी क्या कर लेता, मल्टीपल बॉन्ड्स प्रेजेंट है, तो मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट है मतलब ये भी कौन सा रिएक्शन करेगा, एडिशन रिएक्शन। तो एडिशन रिएक्शन जैसे कि मेरा उसमें हुआ था सेम इसमें भी होगा, हाइड्रोजनेशन। ठीक है, हाइड्रोजनेशन यहाँ पर क्या होता है, ये था मेरा हाइड्रोजनेशन के लिए, ये मान लेते हैं इथिन है। तो यहाँ पर अगर हम लोग हाइड्रोजन ऐड किए इन प्रेजेंस ऑफ निकेल, पैलेडियम और प्लैटिनम विथ 200 डिग्री सेल्सियस, तो ये पहले क्या बनेगा, ट्रिपल बॉन्ड से डबल बॉन्ड बनेगा। जी सर। ठीक है, और एक हाइड्रोजन तो था ही, उसके बाद वापस से वो हाइड्रोजन ऐड होगा, क्या बनेगा, इथेन बनेगा। सिमिलरली हम लोग क्लोरीन ऐड करेंगे तो दैट इज कॉल्ड, दैट मीन हैलोजिनेशन। हम लोग हैलोजन ऐड करेंगे तो सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच, उसके साथ ऐड करो सी एल टू तीसरे प्रेजेंस पे, सी सी एल फोर्थ प्रेजेंस पे, मतलब हैलोजन ऐड करेंगे तो हैलोजन अगर ऐड होगा सी सी एल फोर्थ प्रेजेंस पे, तो यहाँ से क्या होगा, सी एच डबल बॉन्ड सी एच, यहाँ पर हैलोजन, यहाँ पर हैलोजन, उसके बाद वापस से सी एल टू सी सी एल, क्लोरीनेशन मेनली होता है तो एच टू सी सी एल फोर, ये क्या फॉर्म होता है, सी एच सिंगल बॉन्ड सी एच, यहाँ हैलोजन, यहाँ हैलोजन, ऊपर हैलोजन, ठीक है, टेट्रा फॉर्मेशन हो जाएगा फोर। सिमिलरली अब ये हैलोजन तुम क्लोरीन लो, ब्रोमीन लो, इसी बात है ब्रोमीन के लिए अनसैचुरेटेड एसिड टेस्ट होगा, जो बोले थे वही सेम। ठीक है, अभी देखो नेक्स्ट, एडिंग ऑफ HCl, एडिंग ऑफ HCl, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ठीक है, सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच, इसके साथ हम लोग HCl ऐड कर रहे हैं इन वाटर मीडियम तो हो गई, तो ये क्या फॉर्म होता है, एक तरफ हाइड्रोजन जाएगा सी एच टू डबल बॉन्ड सी एच सी एल। ठीक है, अब इसमें अगर हम लोग वापस से HCl डाल रहे हैं एक्वस मीडियम पे, तो अभी तो दोनों तरफ ऐसी चीज नहीं है, दोनों तरफ सिमेट्री नहीं है, अनसिमेट्री हुआ है, तो हाइड्रोजन हम लोग कहाँ डालेंगे, तो हम तो हाइड्रोजन डालना है हमेशा जहाँ पर हाइड्रोजन मोर नंबर पे है उसी के साथ, हाइड्रोजन विल बी एडेड विद द वेयर हाइड्रोजन प्रेजेंट इज मैक्सिमम, सो इट विल फॉर्म सी एच थ्री सिंगल बॉन्ड सी एच सी एल टू, यही मार्कोनी का रूल्स के लिए होता है, जो कि हम लोग बाद में समझा देंगे, अभी तो इसे याद रखना, हाइड्रोजन वहां पर ऐड करना है जहां पर हाइड्रोजन मोर नंबर पे है। ठीक है, क्यों होता है मैकेनिज्म के थ्रू हम लोग जब रिवीजन के टाइम समझा दिया जाएगा। नेक्स्ट, ओजोनाइट, दैट्स मीन ओजोनोलिसिस रिएक्शन, तो ओजोनोलिसिस मतलब सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच प्लस ओ थ्री, तो देखो वहां पर डबल बॉन्ड था इसलिए ब्रेथ हुआ, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है तो एट बॉन्ड प्रेजेंट रहेगा। ठीक है, क्यों एट बॉन्ड प्रेजेंट रहेगा, क्योंकि यहाँ पर तो क्या आ रहा है ऑक्सीजन, और यहाँ पर क्या आ रहा है ऑक्सीजन, तो बॉन्ड मेरा क्या बना, सिर्फ इसी के साथ बना ना, ये वाला और ये वाला, तो एट बॉन्ड तो बीच में रहना चाहिए तभी कार्बन का वैलेंसी फुलफिल होगा, तो सिर्फ डबल बॉन्ड ब्रेक होता है, दिस इज ओजोनाइट। अब जब इसको ब्रेक करेंगे तो वो बॉन्ड लेकिन बीच में रह जाए, ठीक है, वो बॉन्ड बीच में रह जाए, अगर मान लो हम लोग इसको वापस से वो जिंक और वाटर सप्लाई कर रहे हैं, तो ये ये वाला पोर्शन मिला ब्रेक डाउन होगा, ये वाला पोर्शन मिला
ब्रेक डाउन होगा, ठीक है। ये कार्बन वाला नहीं, क्यों नहीं देखो यहाँ पर क्या है, सी एच है, ये बॉन्ड ब्रेथ होती है तो हाफ और हाफ क्या बना, सी एच डबल बॉन्ड हो, अगर ये ब्रेथ हो जाए तो वो तीसरे साथ बॉन्ड बनाए, तो ये ऐसे ही रहेगा, ये वाला सिर्फ ओजोनाइट वाला बॉन्ड ब्रेथ होगा, ठीक है। इस तरीके से कंपाउंड बनेगा, दो सी एच एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। इसको बोलते हैं इथेन डाइल, 1-2 इथेन डाइल। सर एक बात, सर ये और वो कीटोन का स्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस था, हमको तो कीटोन एल्डिहाइड का स्ट्रक्चर हर समय एक ही रखता है। कीटोन और एल्डिहाइड का स्ट्रक्चर एक ही है, एल्डिहाइड में एक हाइड्रोजन रहेगा और कीटोन में हाइड्रोजन नहीं रहता, दोनों अल्काइल ग्रुप रहेगा। तो सर पिछले वाला ओजोनोलाइसिस में तो था सर एक हाइड्रोजन भी था। हाँ तो था, तो वो एल्डिहाइड फॉर्म चलेगा, यहाँ पर दोनों हाइड्रोजन है, अगर एक भी हाइड्रोजन है तो वो एल्डिहाइड फॉर्म चलेगा, लेकिन अगर दोनों में से एक भी मिथाइल, दोनों मिथाइल ग्रुप है तो ही वो कीटोन फॉर्म चलेगा। एल्डिहाइड और कीटोन सब दोनों तो फंक्शनल ग्रुप तो ये सेम है, सिर्फ यहाँ पर हाइड्रोजन है मतलब वो एल्डिहाइड है, मतलब HCHO, CHO इज द फंक्शनल ग्रुप ऑफ एल्डिहाइड, CHO और कीटोन के लिए CO, यहाँ पर वो मिथाइल ग्रुप आ जाएगा। ओके सर, बस ये प्रॉपर्टीज था इसका। अब यूजेस हम तो सिर्फ रीड कर लेना थोड़ा बहुत से, एसिटिलीन में भी जैसे हम लोग इथिलीन फ्रूट्स राइपनिंग के लिए यूज होता है, एसिटिलीन भी राइपनिंग के लिए यूज होता है, बेसिकली जो नेचुरल फ्रूट्स राइप होता है वो इथिलीन होता है, और जो हम लोग यूज करते हैं कार्बाइड वगैरह वो बेसिकली यहाँ से एसिटिलीन से, ठीक है। और सी एसिटिलीन 21st से सर मेरे स्कूल खुलने का ऑर्डर आ गया। कब से स्कूल खुलने तक तो ऑर्डर नहीं है, वो तो बोला थी जिस बच्चों का डाउट रहेगा वो पेरेंट्स से साइन लेते जाएगा, मैंडेटरी तो कुछ नहीं है। नहीं सर हम लोग को तो बोला डाउट क्लियरिंग क्लासेस है। हाँ डाउट क्लियरिंग क्लासेस सर 9-12 मेंशन नहीं किया सर, सबको बुला रहा है शायद लाइला में। हाँ सर क्लास मेंशन नहीं किया गया है, बस एनओसी और कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस लिख दिया है। ठीक है लॉयला में ऐसा तो है तो हम पता कर लेंगे, मेरे भी स्टूडेंट्स है वहाँ पर, लेकिन मैंडेटरी तो ऐसा कुछ गवर्नमेंट से नहीं बोला है, गवर्नमेंट बोला है कि 9-12 जिसका डाउट है वो पेरेंट्स से साइन लेकर स्कूल में जाकर डाउट्स पूछ सकते, वो भी 50% स्टूडेंट 50% टीचर्स, नॉट नेसेसरी सब तो आना ही है, ऐसा तो ही नहीं बोला है कि स्कूल ओपन होगा, वो भी सर ऐसा कुछ मेंशन किया ही नहीं है सर, कुछ नहीं बोला है गवर्नमेंट वैसे, कुछ नहीं सर बस एनओसी लिख दिया है और लिख दिया डाउट क्लियरिंग क्लासेस और कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन लिख दिया कैसे कैसे आना है। नहीं तो मतलब वो मैंडेटरी नहीं है, वो एकदम भी मैंडेटरी नहीं है, ये सिर्फ अगर डाउट है तो जाओ वो भी पेरेंट्स के साथ, मतलब पेरेंट्स का साइन के साथ, लेकिन मैंडेटरी नहीं है, जो इसको फोर्स कर रही थी मैंडेटरी सब तो आना ही है, मैंडेटरी नहीं है, वो भी ग्रीन जोन में खोलने का परमिशन है। अभी तो झारखंड तो उस जगह पे जहाँ पर तुम्हारा लॉयला स्कूल है, हम तो अभी भी वहाँ पर कैसे लड़ रही थी है, वहाँ सर है सर ग्रीन जोन तो नहीं है आसनसोल में कहीं भी, ग्रीन जोन तो अभी इधर कहीं भी नहीं है, सब तो ऑरेंज में, एटलीस्ट ऑरेंज में है। हाँ ऑरेंज बोल रहे मतलब वो बेसिकली रेड है, सिर्फ डर तो माने के लिए ऑरेंज बता रहे, ठीक है। तो वो तो सर प्रॉब्लम ये है सर कि अगर हमको नहीं होगा तो सर जो आएगा उसमें से अगर किसी एक को होगा तो हम लोग को तो हो ही जाएगा सर, और उससे फिर हम लोग के तो हम लोग के पेरेंट्स को हो जाएगा। बात तो वही है, बात तो वही है, इसीलिए तो बोल रहे कि अपना सेफ्टी के लिए, तो इसलिए बोले मैंडेटरी नहीं है स्कूल के साथ, तुम लोग पेरेंट्स के साथ थ्रू दिए बताओ, मैंडेटरी तो ऐसा कुछ बताया नहीं है सर। मेन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे बॉर्डर क्रॉस करने देगा कि नहीं सर, आप अगर जाना चाहे और बॉर्डर ही नहीं क्रॉस करने देगा तो बॉर्डर करने क्रॉस करने तो नहीं देगा, हमारा स्कूल बॉर्डर के हाँ, उस पर है क्या झारखंड, हाँ बराकर तो एकदम बॉर्डर पे हो गया। अच्छा अच्छा हमको नहीं, हमको ठीक से ये नहीं, हम कभी गए नहीं ना वहाँ, नहीं पता है, हम लोग तो भी नहीं जाने देता है, तो परमिशन लेते जाना पड़ेगा, फिर पास बनाओ, अभी तो सुने थे 2 दिन पहले कि वहाँ पर
₹50 दर से ले रहा है पास बनाने के लिए, पास से जाना पड़ रहा है, 50 या 100 रुपए ले रहा है। हाँ 100 रुपए हम लोग जब जा रहे थे तो सर कितना दिन के लिए सर? एक ही दिन? एक ही दिन मतलब जाओ और फिर आओ, उसके लिए तुम तो 100 रुपए तुम्हारे पास देना पड़ेगा। तो उधर माइथन वाला लोड होते घूम के जाओगे तो फिर नहीं लगेगा, मतलब तो पुलिस से बचते जाना पड़ेगा सिंपली। पापा तो कह रहे थे सर कि 21st से सब ये रिस्ट्रिक्शंस हट रहा है, मतलब तुम स्टेट वाइज फ्री ट्रैवल कर सकता है, ट्रेन्स भी कुछ चालू करे। हाँ, कर सकते हो, वो बोला है कि कर सकते हो, आप रिस्ट्रिक्शन रखेगा नहीं, लेकिन स्कूल वाला जो पोर्शन है वो मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि हम भी तो स्कूल जाते हैं वहीं पर, तो मैंडेटरी नहीं है। स्कूल बोले तो मैंडेटरी नहीं है। हाँ बोलो सर, बोल रहे थे कि मेरा एसिड बेस सॉल्ट में बहुत सारा डाउट है। एसिड बेस सॉल्ट में बहुत सारा डाउट है, क्या डाउट है बोलो सर? हम बोल रहे थे कि सर वो हम मतलब वो जो अगर एक सॉल्यूशन का मोलर क्लास कंप्लीट हो गया है। कौन सा सर? आज का क्लास सर आपका कंप्लीट हो गया? आज का क्लास कंप्लीट और सिलेबस भी कंप्लीट। अब तो एक सिर्फ बताओ कि चैप्टर कोई और बचा है क्या? नहीं सर, नहीं सर। तो अच्छे से एग्जाम तो नेक्स्ट क्लास में तब ये वाला सिर्फ बता देंगे, एनालिटिकल केमिस्ट्री वाला पोर्शन तुमने तब तक रिएक्शन याद कर लेना, ठीक है? उदाहरण का आ रहा है तो थोड़ा रिएक्शन याद कर लेना उसमें से। ओके सर। ओके बताओ क्या बोल रहे। उसके बाद सर हम लोग का तो सर फुल बुक कंप्लीट नहीं हुआ है सर, अभी तो सिलेबस ही हुआ है। फुल बुक में और बचा था ऐसी एनालिटिकल केमिस्ट्री और इधर मेटलर्जी का पार्ट, मेटलर्जी का एल्युमिनियम वाला पार्ट। लेकिन पीएच हाँ तो निकल जाएगा ना। हाँ, कितना तो मोलारिटी दिया? नहीं नहीं वो सर ठीक है, हम बोल रहे हैं अगर सर दो सॉल्यूशन दे दिया मतलब 20 ml of NaOH of 0.1 m and mixed with 20 ml of 0.05 m of CaOH hold twice at 25 degree Celsius, तो सर उसका पीएच क्या होगा? उसका पीएच के लिए पहले दोनों तो मिलाकर नॉर्मलिटी निकालना पड़ेगा, मतलब मोलारिटी निकालना पड़ेगा। N1V1 plus N2V2 by V1 plus V2 वो फॉर्मूला करके नॉर्मलिटी निकालना पड़ेगा। मतलब जब दो ऐसा सॉल्यूशन रहेगा ना उसके लिए, हाँ मतलब मान लो कि दोनों अगर एसिड है या फिर दोनों अगर बेस है तो उसके लिए फॉर्मूला यूज करना N1V1 plus N2V2 by V1 plus V2 equal to your final normality। ठीक है सर, एक और फाइनल एक का नॉर्मलिटी और एक का मोलारिटी दिया हुआ है। ठीक है तो नॉर्मलिटी में निकालते, मोलारिटी में कन्वर्ट कर लेना। वो कैसे करते हैं? nmz हां नॉर्मलिटी इक्वल्स टू क्या होता है, मोलारिटी इनटू वैलेंसी फैक्टर। ओके सर। ठीक है तो ये वाला फार्मूला से निकाल लेना। तो पहले सर उसका मोलारिटी को हम नॉर्मलिटी में कन्वर्ट करेंगे फिर इस फॉर्मूला को यूज करेंगे ना? हाँ नॉर्मलिटी जब आ गया तो इससे हम लोग मोलारिटी ले सकते हैं, या फिर हम लोग ये भी कर सकते मोलारिटी में ही डायरेक्ट यूज कर सकते, तब N1 by Z हो जाएगा सिंपली और कुछ नहीं। ठीक है तो फिर वो मोलारिटी तो यूज करना है पीएच वाला फॉर्मूला में। अच्छा सर फिर वो जो एन निकला उसके बाद क्या? एक सेकंड रुको बता ले, होना चाहिए हम तुमको ये करेंगे।
व्हाट्सएप में भेज दे, हम तुम्हें क्वेश्चन के साथ एक सॉल्यूशन व्हाट्सएप में भेज दे, उसको देखो समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है। ठीक है सर, और एक क्वेश्चन आपको एक बार थोड़ा एक बार सुन लीजिए सर, एक क्वेश्चन बोलो। व्हाट वॉल्यूम ऑफ 0.45 m ऑफ H3PO4 इज नीडेड टू न्यूट्रलाइज 60 ml ऑफ 0.60 n ऑफ NaOH सॉल्यूशन। ठीक है कोई बात नहीं, इसी फार्मूला पे आ जाएगा वॉल्यूम, तो फाइनल वॉल्यूम हो जाएगा ना, दोनों तो नॉर्मलिटी अगर हम यूज करेंगे तो फाइनल वॉल्यूम के साथ आ जाएगा। बोलो बस क्वेश्चन, व्हाट वॉल्यूम ऑफ H3PO4 एसिड है तो उसका 0.45 m है, 0.45 मोलर है H3PO4 का, वॉल्यूम निकालना है सर। हम्म, इसी का वॉल्यूम निकालना है और सर NaOH दिया हुआ है 60 ml, NaOH 60 ml। हां सर वॉल्यूम 60 ml, और इसका तो स्ट्रेंथ नहीं दिया है। हाँ सर दिया हुआ है 0.60 n नॉर्मल, 0.60 n n, हाँ सर n नॉर्मल, वो सेम ही होगा m के साथ। हाँ तो ठीक है, ये होता है ना फॉर्मूला n, तो कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन के लिए कितना वॉल्यूम लगेगा, n1 v1 इक्वल्स टू n2 v2, ये होता है फॉर्मूला। देखो इसका n1 दिया हुआ है, इसका v1 मतलब अगर मान लेते हैं ये n फर्स्ट वन है या फिर सेकंड वन, तो ये दोनों दिया हुआ है, यहाँ पर पुट करना है, इस मोलालिटी तो नॉर्मलिटी पे लेते चले जाओ, वॉल्यूम निकल जाएगा। सर फार्मूला कौन सा है, n1 v1 = n2 v2 या n1 v1 + n2 v2 / v1 + v2? ये तब होगा, ये मिक्सिंग के लिए होगा, जो तुम पहला वाला क्वेश्चन बोले ना जी सर, दो लिक्विड तो हम लोग मिला रहे तो फाइनल नॉर्मलिटी या मतलब पीएच क्या चेंज होगा उसके लिए, उसके लिए पहले वो मिक्सचर था, हम तो नॉर्मलिटी या मोलारिटी निकालना पड़ेगा, फिर हम लोग उसका मोलारिटी तो ना प्लेस करेंगे पीएच में जी सर। तो ये मिक्सिंग के लिए हुआ, मतलब मान लो दो एसिड या दो बेस मिलाया, तब एसिड और बेस मिलाने पे ये माइनस हो जाएगा। ठीक है ओके सर, यदि एसिड और बेस काउंटर एडेड करता है तो ये माइनस हो जाएगा, यदि वहाँ पर दो अलग अलग एसिड है या फिर दो अलग अलग बेस है तो पूरा मिक्सचर तक नॉर्मलिटी मतलब मोलारिटी नहीं पता रहेगा, तो हम लोग पीएच नहीं बता पाएंगे। तो सर फाइनल जो नॉर्मलिटी, सर फाइनल जो एन निकला तो उसको क्या हमको फिर मोलारिटी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। हाँ वो कैसे करेंगे सर, दोनों का तो डिफरेंट वैलेंसी फैक्टर है, नॉर्मलिटी निकल गया ना, जैसे कि मान लो HCl, फिर उसको लॉग में बैठा देंगे सर। हाँ लॉग में बिठाते ही तो निकालना है। अच्छा इसको मोलारिटी में कन्वर्ट नहीं करेंगे, किसको फाइनल को, फाइनल नॉर्मलिटी को, अगर दोनों एक काम करना, पहले ही तुम ये कर लेना मोलारिटी में कन्वर्ट कर लेना जो, ठीक है तो क्वेश्चन ऐसे देना हम मिल नहीं रहा है, हम बोले सर छोटा सा क्वेश्चन है, बोलो बोलो। NaOH है 0.1 नॉर्मल का, हाँ 20 ml वॉल्यूम का, और COH होल ट्वाइस है 20 ml का, 0.05 m का m मोलर का, बोलो बोलो सुन नहीं लिख पाए, NaOH का क्या था, 20 ml वॉल्यूम सर। अच्छा एक सेकंड, तुम हम तो सेंड करो ना, हम कर दे रहे थे, ये रिकॉर्डिंग होला या फिर अपलोड हो जाएगा। ठीक है ऑफिस क्लासेस में तो हम तो सेंड कर दो, हम तुम तो समझा दे रहे हो वहीं पर, कुछ नहीं है सिर्फ सिंपली फॉर्मूला पुट इन, नथिंग एल्स, क्या करेंगे सर चेंज कर देंगे, मतलब कौन सा चेंज, क्या सर बोले मीटिंग चेंज करना होगा, नहीं नहीं मीटिंग चेंज नहीं, मतलब ये रिकॉर्डिंग हो रहा है ऑफिस से क्लासेस में तो आप इसको स्टॉप करना पड़ेगा। हाँ सर वो तो वहाँ पर सेंड करो क्वेश्चन, हम तुम तो वहाँ पर भेज दे रहे। ठीक है सर, ठीक है ओके सर ओके, तुम अभी सेंड करो हमको। हाँ सर भेज दे। ठीक है ओके।